नमस्कार दोस्तों, क्या आपकी खांसी को भी लगातार 2 हफ्ते से ज़्यादा का समय हो गया है? सीने में जकड़न, भारीपन और कभी कभी बलगम भी आता है? तो यह सिर्फ सर्दी नहीं, ब्रोंकाइटिस भी हो सकता है। हमारी सांस की नलियों की श्लेष्मिक झिल्ली पर जब सूजन आ जाती है तब ब्रोंकाइटिस होता है। ब्रोंकाइटिस होने का मुख्य कारण धूम्रपान, धूल मिट्टी और बार बार होने वाला वायरल इन्फेक्शन होता है। अगर आप इस टॉपिक पर डिटेल में बात करना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, तो आप हमारे चैनल को फॉलो करें, जहां हमने इस टॉपिक पर डिटेल में बात की है और वहां पर हमने इसकी होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में भी बताया है। धन्यवाद।